एक करेगा ना। हाँ सही है। ओके यदि मत देना मतलब मेरा एक रोल और दो जीरा और एक केक एक को खरीदा रहेगा ना तो ये जो ये वो भी लेके आओ और जा बाबा दूध दे दो ये खत्म हो वही वाला है यार खड़ा ना लगे तक पकड़ ले रहा खाली कर पकड़ना एक प्लेट ले रहे हैं क्या बात तब तक लगी सीन है बोलो भाई क्या करेगा अरे दूध दो ना अच्छा वो भी जाना है वो बिस्किट खाए दो ना यार खाली दो बोलो जीरा दो मेरे को लो बोला यार जीरा का भी दो लिया खाली कितना खाली दो खाली खाली और और ढूंढा ना दे क्या है कोई चाय गिलास नहीं ना हाँ एक बोतल नहीं ला दे कप में करो याद है मैं सुनाने लगा वही गिलास नहीं आएगा नाम लेके बोला था ना नाम लेके दस का ना नाम नहीं लेना ना मालूम है ना बोलेगा आपको बोला है क्या बस कौन बोलेगा बोला ना जेब में जेब की बात निकालो ना उसको जेब की बात निकालो कैसे निकालोगा मालूम चलिए तो खाली जेब में रखना ना तो हाँ बच जा मक्का मार दे अपना क्लियर शाम तक नहीं नहीं चार सौ ऐसा चला
अगर आगे करेगा पेमेंट देना कर दो अभी बोला था दूध नहीं मैं कल बोला था कल आगे में मैं बोल रहा हूँ अरे उसका भाई मेरा 20 का चाय मैं बोल रहा हूँ हमारे बिना 20 का चाय 20 का चाय और एक सादा पानी 10 का। सारी बात